ورحمه الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي ناظرين ہماری آج کی گفتگو کا موضوع ہے روزہ کیا ہے روزے کی حقیقت کیا ہے روزہ کس چیز کا نام ہے عربی زبان میں روزے کے لیے لفظ صوم استعمال ہوتا ہے صاد واو میم جس کا مطلب ہے رکنا اور چپ ہونا شریعت میں روزہ اس بات کا نام ہے کہ انسان روزے کی نیت کر کے طلوع فجر سے لے کر غروب آفتاب تک کھانے پینے اور بعض دوسری معین خواہشات کو پورا کرنے سے رکا رہے اپنے آپ کو روکے رکھے سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایسا کرنے کو کیوں کہا گیا کہ انسان اپنے آپ کو جائز خواہشات سے روک لے کھانے پینے سے رک جائے حالانکہ کھانا پینا انسان کی ضرورت ہے کیا ایسا کرنے سے اللہ تعالیٰ ہمیں کسی زحمت میں مبتلا کرنا چاہتے ہیں کوئی سزا دینا چاہتے ہیں آخر انسان کو بھوکا پیاسا رکھنے کا مقصد کیا ہے یا اس کی جائز خواہشات کی تکمیل سے اسے کیوں روکا جا رہا ہے کھانا پینا بھی حلال ہے شوہر اور بیوی کا تعلق بھی حلال ہے لیکن روزے کی حالت میں اسے کیوں ممنوع قرار دیا گیا اور کیا روزہ صرف انہی چیزوں سے اپنے آپ کو روک لینے کا نام ہے یا اس کے علاوہ بھی روزے کا کچھ فائدہ ہے روزے کا کچھ مقصد ہے بات یہ ہے کہ روزہ انسان کی تربیت کا ایک بہترین ذریعہ ہے اس کے نفس کی ٹریننگ اور اس کے لیے ایک ڈسپلن میں آنے کا ایک بہترین راستہ ہے جو انسان اپنے آپ کو اپنی خواہشات سے روک لیتا ہے اس کے اندر ایک خاص روحانی قوت پیدا ہو جاتی ہے حقیقت یہ ہے کہ انسان دو چیزوں کا مجموعہ ہے جسم اور روح صرف جسم اس سے بھی انسان نہیں بنتا اور صرف روح بھی انسان نہیں ہوتی یہ دونوں چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ ملتی ہیں ایک دوسرے سے مطابقت کرتی ہیں ایک دوسرے سے کوارڈینیٹ کرتی ہیں ایک دوسرے کی مددگار ہوتی ہیں تو زندگی وجود میں آتی ہے انسان وجود میں آتا ہے دونوں کے اپنے اپنے تقاضے ہیں دونوں کی اپنی اپنی ضروریات ہیں جب انسان ہر وقت اپنی جسمانی ضروریات کو پورا کرتا ہے تو عام طور پر روح کے تقاضے نظر انداز ہونے لگتے ہیں سال کے 11 مہینوں میں جسمانی ضروریات بلا روک ٹوک پوری کی جاتی ہیں اور عموماً ہم اپنی روحانی ضروریات کی طرف توجہ نہیں دیتے رمضان میں انسان کو جب کھانے پینے سے روک دیا جاتا ہے انسان اپنے نفس کو کنٹرول کرنے لگتا ہے تو اس کی روح کو پروان چڑھنے کا موقع ملتا ہے جب روحانی قوتیں پروان چڑھتی ہیں تو انسان کے اندر بصیرت پیدا ہوتی ہے گہری سوچ پیدا ہوتی ہے اور انسان اس طریقے سے اپنی بعض ایسی عادات پر قابو پا سکتا ہے جو اس کی روح کو زخمی کرنے والی اس کے دل کو بوجھل کرنے والی اور اس کو غم اور پریشانیوں میں مبتلا کرنے والی ہوتی ہیں حقیقت یہ ہے کہ روزہ انسان کی روحانی بیماریوں کا بھی علاج ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی جسمانی بیماریوں کے لیے بھی ایک علاج کی حیثیت رکھتا ہے جہاں تک روحانی بیماریوں کے علاج کا تعلق ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف طور پر فرما دیا کہ من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة ان يدع طعامه وشرابه کہ جو شخص روزہ رکھ کر جھوٹ بولنا اور اس پر عمل کرنا نہ چھوڑے تو اللہ تعالیٰ کو اس بات کی کوئی ضرورت نہیں کہ وہ انسان کھانا پینا چھوڑ دے تو گویا روزہ محض کھانا پینا چھوڑنے کا نام نہیں بلکہ بری عادات کو چھوڑنا بھی روزے کا تقاضا ہے جب انسان بری عادات کو چھوڑتا ہے
तो वो रूहानी तौर पर सेहतयाब होता है। और जब इंसान दिन भर में बिला ज़रूरत खाना पीना छोड़ता है तो उसकी जिस्मानी सेहत भी बेहतर होती है। आज के इस प्रोग्राम में हम चंद चीज़ें जिस्मानी सेहत के एतबार से देखेंगे कि रोज़ा किस तरह हमारी सेहत को बेहतरीन करने में मददगार है। सबसे पहली चीज़ ये कि जब हम खाने पीने के औकात में एक वक्फा लाते हैं तो उससे हमारा निज़ाम इन्हिसाम बेहतर तौर पर काम करता है। बतौर ख़ास हमारा जिगर यानी लिवर, जिसके ज़िम्मा खाना हजम करने के अलावा 15 मजीद अमल भी होते हैं, लेकिन चूंकि हम सारा दिन खाते पीते रहते हैं तो उस बेचारे को फुर्सत ही नहीं मिलती कि कोई और काम भी बेहतर तौर पर कर सके। जब खाना हजम करने के अलावा उसे फुर्सत मिलती है तो दीगर काम ज़्यादा बेहतरीन तौर पर हो सकते हैं। इसी तरह रोज़े के दौरान खून की मकदार में भी कुछ कमी होती है और ये चीज़ दिल को कुछ फ़ायदेमंद आराम पहुंचाती है। पट्ठों पे दबाव कम होता है, इफ्तार के वक्त तक खून में मौजूद गजाइत के तमाम ज़र्रे तहलील हो चुके होते हैं, जिससे शरियानों की दीवारों पर चर्बी वगैरह नहीं जमती और शरियानें सिकुड़ने से महफूज रहती हैं। इस तरह रोज़ा दिल की बीमारियों से भी हिफाजत का ज़रिया बनता है। फिर इसी तरह रोज़े के दौरान खून में गजाइत की कमी के बायस हड्डियों का गुदा बनाने के लिए स्टिमुलेट होता है और कमज़ोर लोग भी रोज़ा रख कर बआसानी अपने अंदर ज़्यादा खून पैदा कर सकते हैं। रोज़े के दौरान आसाबी निज़ाम नर्वस सिस्टम मुकम्मल सुकून की हालत में होता है और ख़ास तौर पर इबादत और नमाज तरावी और वुजू मजीद तस्कीन का। इसी तरह रोज़े के दौरान जिस्म में मैग्नीशियम की मकदार बढ़ जाती है, जिसके कई फ़ायदे होते हैं और सबसे अहम ये कि इंसान का दिल बीमारियों से महफूज रहता है। हार्ट अटैक के पेशेंट्स के लिए मैग्नीशियम का इस्तेमाल किया जाता है, ये आर्टरीज को सिकुड़ने नहीं देता और फिर इससे एंजाइना और दिल की दीगर तकालीफ दूर रहती हैं। इसी तरह रोज़े की वजह से ग्रोथ हार्मोन्स के अखराज में इजाफा होता है। इस वजह से पाबंदी से रोज़ा रखने वालों की जिल्द में ज़्यादा उम्र के बावजूद झुर्रियाँ ज़्यादा नहीं पड़ती। ग्रोथ हार्मोन्स की वजह से जिस्म की चर्बी कम होती है, पट्ठों में प्रोटीन बढ़ती है और फ्री फैटी एसिड्स की तेज़ हरकत की वजह से पट्ठों को तवानाई मुहैया होती है। ये एक हकीकत है कि जो जो इंसान की उम्र बढ़ती जाती है उसकी नींद कम होने लगती है, लेकिन रोज़े की हालत में इंसान के जिस्म को और खुसूसन आसाबी निज़ाम को ऐसा सुकून मैसर आता है और एक ख़ास मादा जिस्म में खारिज होता है जिसका जिस्म पर ट्रैंकुलाइज़र या मुसक्किन असर होता है। इस बिना पर रोज़े में नींद की क्वालिटी बेहतर हो जाती है, गहरी नींद भी आसानी से आती है और गहरी नींद के दौरान जिस्म और दिमाग दोनों की रिपेयर होती है। इसीलिए कहा जाता है कि रमज़ान में 2 घंटे सोना आम दिनों के 2 घंटों की नींद से कहीं ज़्यादा मुफीद होता है। फिर इसी तरह रमज़ान में ख्वाब का दौरानिया भी रोज़े की वजह से कम होता है, आँखों की जो रैपिड मूवमेंट है उसमें भी कमी वाक़ होती है, इंसान की याददाश्त में भी इजाफा होता है। फिर इसी तरह हम देखते हैं कि रोज़ा रखने से खुराक की तोड़ फोड़ का बुनियादी निज़ाम यानी मेटाबॉलिक रेट जो है वो भी मुतदिल रहता है। रमज़ान की रातों में नमाज तरावी इंसान की सेहत के लिए एक बेहतरीन नुस्खा है। एक आम इंसान में एक दिन की तरावी नमाज में कम से कम 200 कैलोरीज इस्तेमाल होती हैं। फिर इसी तरह एक बेहतरीन जिस्मानी वर्जिश भी है, इससे जिस्म में लचक आती है, डिप्रेशन और एंग्जाइटी कम होती है। जब हम मुसलसल कुरान पाक बुलंद आवाज़ में सुनते हैं तो उससे भी दिल को राहत मिलती है और आमतौर पर भी ये बात साबित हुई है कि लंबी नमाज की वजह से दिल की बाज़ बीमारियों में कमी आती है। रोज़ा और जिस्मानी सेहत के हवाले से एक बात डॉक्टर जोएल फरमन के एक किताब के हवाले से करना चाहूँगी। किताब का नाम है फास्टिंग एंड ईटिंग फॉर हेल्थ।
डॉक्टर फरमन के साथ कुछ इत्तेफाक ये हुआ कि आइस स्केटिंग के दौरान उनकी टांग टूट गई। उन्होंने देखा कि उनके वालिद अथराइटिस के लिए अपना इलाज रोजे रख के कर रहे हैं। जब और दवाओं वगैरह से पूरी तरह सेहत याब ना हुए तो उन्होंने भी इस नुस्खे को आजमाना चाहा, और वो अपना जाती तजुर्बा इस किताब में लिखते हैं कि 36 दिन के रोजे रखने के बाद वो मुकम्मल तौर पर सेहत याब हो गए। उनका कहना यह है कि रोजे के दौरान जिस्म के अंदर ये सलाहियत ज्यादा पैदा हो जाती है कि कैल्शियम के डिपॉजिट्स वापस जिस्म के अंदर जज्ब हो जाएं। उन्होंने अपने जाती तजुर्बे के बाद दूसरे मरीजों को भी रोजे रखवा कर सेहत का नुस्खा बताया, लेकिन बात यह है कि बहुत से लोग इस नुस्खे को अपने लिए मुश्किल पाते हैं। तो बहरहाल रोज़ा हमारी जिस्मानी और रूहानी सेहत दोनों के लिए बहुत मुफीद है। इसके साथ ही आज के प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो रहा है। कल तक के लिए इजाज़त।